अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे, तंदुरुस्त होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले सब दोस्तों को रिक्वेस्ट की जाती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर लाइक लाजमी कर लेना, ताकि हमारी नई वीडियो आप लोगों तक पहुँच रहे। आप लोगों के लिए जो है ना, ये वैलेती बुलटियर बहुत प्यारा डॉग लेके, बहुत प्यारा बच्चा है, देखने में बहुत खूबसूरत है। इसकी हाइट चेक करें, इसकी जो है ना लुक चेक करें, बहुत खूबसूरत है। जितना तारीफ़ की जाए उतना कम है, बहुत लेवल